ग्राउंड है। हां हेट पड़ने के साड़ा होया हुआ है ये समझ सही है। ये छोटा दिख रहा हूं चेतन हेट भी हो गई मोड़ दो भाई क्या उठा रहा हूं मैं क्यों साजी अल्लाह खार करने वाला 100 डिग्री क्या बड़ा जा छोटा 10 महीने निकलना है अच्छा 2 मिनट चलो चंगी गल है कितने बेन को रिश्ता जाल गया क्या पूछा जैसे घर बार देखे चलो ठीक है साड़ा ही हो वैसे चलो ये वाला पाक तू जो तो दिया नसीब जंदा वही होंदा बंदा कोई जंदा होंदा कोई इतने तक के और से वही होना नसीब तो बंदा लाख चलो इंदा क्यों नहीं देखा कि तेरा बना काम ये मैं बना लूं होंदा मैं बड़े चबा लाजमी देखना सही मैंने आगे चलो किसी ने पर ये करा नहीं है छोटा वो ना से बनाई जल्दी ठीक है क्यों वही नजारा ना बड़े मां प्यो दे जरा करवा ले बेटे बारे क्या जाने सही है क्यों साथ में अपने कमाई रो जाऊं शादी बाद बना सुधर बने ना शादी थोड़ी हां खत्म हो गई हां तो वैसे आज चल रहा है पाप निकला दियो चलो दिया भाई कैसे वाला भाई यार कल दिया बकरा ऐसा कल दिया है कहां साड़ी